हेलो दोस्तों, आपका स्वतंत्रता चैनल में कहो कैसे हो आप। आज की वीडियो में हम आप लोग साथ शेयर करने जा रहे हैं सर्दी स्पेशल एक ऐसी रेसिपी जो आपको टेस्ट भी देगी और ढेर सारी एनर्जी भी देगी। यानी अगर आपको सर्दी जुकाम है, खांसी आ रही है, आपके गले में दर्द है या फिर आपको हरारत सी लग रही है तो यह रेसिपी खासकर आपके लिए है। बहुत ही रामबाण साबित होगी। बस आपको एक ही बार लेना है, आप देखेंगे काफ़ी हद तक आपको राहत मिलेगी। तो चलिए हम आपको ले चलते हैं अपने किचन में। तो यहाँ पे हमने गैस जलाकर पैन को रख दिया। पैन या कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं। पैन को हमने गर्म कर लिया। जब पैन गर्म हो गई तब आपको यहाँ पे डाल देना है 1 से 1.5 चम्मच लगभग देसी घी। आपको देसी घी लेना है और देसी घी की मात्रा आपको ज़्यादा नहीं रखनी है। घी को अच्छे से गर्म कर लीजिए, मेल्ट कर लीजिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं घी गर्म हो गई, मेल्ट हो गई। अब यहाँ पे हम डाल देंगे बेसन। बेसन आपको ज़्यादा नहीं लेना है। अगर आप ज़्यादा बेसन लेंगे तो हलवा बन जाएगी, इसलिए छोटे चम्मच से 2 चम्मच लगभग आपको बेसन लेना है। और गैस को थोड़ी देर के लिए स्लो कर दीजिए या फिर बंद कर दीजिए। तो आपने गैस को थोड़ी देर के लिए स्लो कर दिया है। अच्छे से घी के साथ मिक्स कर लेंगे। तो घी कम लग रही थी तो आधा चम्मच हमने देसी घी और मिक्स कर दिया। अगर आपको लगे घी कम हो गई, बेसन की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है तो आप थोड़ा सा घी डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आपको यहाँ पे डाल देने कुछ मसाले में हम यहाँ पे डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से भी कम यहाँ पे हम डाल देंगे लौंग का पाउडर। तो सारे मसाले को आपको मिक्सर जार में डालकर बारीक पीस लेना है। आधा चम्मच से भी कम यहाँ पे हम डाल देंगे दालचीनी का पाउडर। तो मसाला हम दूध और बेसन के हिसाब से ले रहे हैं, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। आधा चम्मच यहाँ हमने डाल दिया है ब्लैक पेपर पाउडर, यानी आपको काली मिर्च को एकदम बारीक क्रश कर लेना है, कूट लेना है, उसे दूध में बेसन में ऐड कर देना है। अगर दूध और बेसन ज़्यादा ले रहे हैं ना तो सारे मसाले आपको बढ़ा के लेना है। और आधा चम्मच से भी कम हमने डाल दिया है सूंठ का पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेना है। और गैस को आपको लो टू मीडियम कर देना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए 30 सेकंड के लिए हल्का सा भून लेना है कि बेसन भी अच्छे से भून जाए, कच्चापन बिल्कुल ना रहे और बेसन के साथ मसाले भी अच्छे से भून जाए। आप यहाँ पे देख सकते हैं बेसन और मसाले में से बबल्स आने लगे हैं, यानी सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी है। अब आपको यहाँ पे डाल देना, ऐड कर देना है स्वाद के हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से गुड़ का बूरा। तो हमने स्वाद के हिसाब से गुड़ का बूरा डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास गुड़ का बूरा नहीं है ना तो आप क्या करेंगे, गुड़ को एकदम बारीक कद्दूकस कर लीजिए। बारीक कद्दूकस करेंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाएगी, समय ज़्यादा नहीं लगेगा। लेकिन आपको चीनी का यूज बिल्कुल नहीं करना है, गुड़ का ही यूज करना है, तभी फायदा करेगी। या हमने गुड़ का बूरा डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया। गैस को आपको स्लो रखना है। अगर गैस को तेज़ कर देंगी तो गुड़ जल जाएगी और सारा टेस्ट खराब हो जाएगा। तो गुड़ को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और 30 सेकंड के लिए बेसन मसाले के साथ भून लिया। अब आपको यहाँ पे डाल देना है दूध। 1 गिलास हमने दूध लिया था। पहले हमें थोड़ा सा दूध डालकर जल्दी जल्दी चलाते हुए हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि बहुत ही जल्दी लम्स बन जाते हैं। मिक्स करने के बाद बचे हुए दूध को हमने डाल दिया। एक बार चला देंगे, गैस को मीडियम कर देंगे और दूध में उबाल लाते हैं। अब हम बेसन मसाला दूध को एक बार उबाल लेते हैं। दूध में एक उबाल आ गई है। गैस को हम स्लो कर देते हैं और 30 सेकंड के लिए हम और अच्छे से बेसन दूध को पका लेते हैं। बीच में आपको एक बार चला भी देना है। गैस को हमने बंद कर दिया क्योंकि बेसन मसाला दूध अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। अब इस दूध को आप गर्मा गर्म ग्लास में निकाल लीजिए। बहुत ही फायदा करेगी, एकदम रामबाण है। इसे आपको ज़्यादा नहीं लेना है, बस छोटे कप से आपको 1 ही कप इस दूध को लेना है। हमने 2 गिलास से छोटे 2 गिलास में हमने बेसन मसाला दूध को निकाल लिया है। ऊपर से हम डाल देंगे दालचीनी का पाउडर। तो आप इस तरीके से बेसन मसाला दूध बनाइए, बहुत ही रामबाण, बहुत ही फायदेमंद होगी। आप इस बेसन मसाला दूध को छोटे बच्चे को भी दे सकते हैं और बड़े को भी पिला सकते हैं। बस आपको इसे गर्मा गर्म लेना है। आप इसे सुबह एक बार ले लीजिए और रात में सोते समय लीजिए। आप देखेंगे आपकी शरीर की सारी तकलीफें चुटकियों में दूर हो जाएगी। अगर आपको ये तरीका, ये रेसिपी पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कर दीजिएगा। लाइक वाले बटन को जरूर क्लिक करिएगा। फर्स्ट बार चैनल पर आए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी में, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।